जुड़े हुए हैं, तो आप हमारे बारे में बताइए कि कैसा हमारा ट्रीटमेंट है, क्या है क्या नहीं है। बहुत बढ़िया ट्रीटमेंट है। मेरी मैडम की परेशानी थी, उधर दर्द नहीं है मेरी। मैडम कितने साल से परेशान थी आपको? ये ठीक है, 4-5 साल से। 4-5 साल से। थोड़ा तेज बोलिए। 4-5 साल से। आज ही हमारे लिए मिठाई लेकर आए, और आप और क्या कहना चाहेंगे? और जो लोग समस्या है, भैया सब आए जाए तो ठीक करवा के जाए जो है। ऑपरेशन ट्रीटमेंट बहुत बढ़िया है, ऑपरेशन नहीं कराएंगे। जी। मुझे भी कहा था ऑपरेशन कराना, नहीं मैंने कराया नहीं ऑपरेशन का जो है। तो आप खुश हैं? मैं बहुत खुश हूँ इससे जो है। और ऐसे ही खुश रहिएगा, और कोई दिक्कत हो तो आइए। और अब हम आगरा आएंगे, ठीक है? अरे बिल्कुल।